आंगन आंगन जब रोशन हो, हर गांव नगर में बिजली हो, तो सुन मानो, सुन मानो, तो सुन मानो, सुन मानो, तो हमसे कभी ना दूर जा, हम देंगे अक्षय ऊर्जा। आंगन आंगन जब रोशन हो, हर गांव नगर में बिजली हो, तो सुन मानव सु मानव सुन, मानव सुन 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 तू हमसे कभी ना दूर जा, हम देंगे सबको सौर ऊर्जा। खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, अब सोलर वाटर हीटर मात्र 11,111 में। पवार सोलर में आपका अभिनंदन है। पवार सोलर के लिए लेकर आए हैं सोलर वाटर हीटर। जी हाँ, 24 घंटे गर्म पानी, वो भी बिना किसी मेंटेनेंस के। एक बार सोलर वाटर हीटर लगाएं और जीवन भर गर्म पानी से नहाने का मजा लें। हमारी विशेषता ISO सर्टिफाइड प्रोडक्ट, 7 साल की वारंटी, कोई भी मेंटेनेंस नहीं, नल कुआं बोरवेल किसी भी पानी के लिए उपयुक्त। साथ ही पवार सोलर लाया है सोलर पैनल। जी हाँ, सोलर पैनल। अब सोलर पैनल लगाएं और स्वयं की बिजली बनाएं। घर के, दुकान के, कंपनी के सारे उपकरण सोलर से चलाएं और बिजली बिल से हमेशा के लिए छुटकारा पाएं। 25 साल की वारंटी, कोई मेंटेनेंस नहीं। पवार सोलर वाटर हीटर और सोलर पैनल मिलने का एकमात्र स्थान पवार सोलर पावर, चेतनेश्वर नगर, वथोडा लेआउट, खरबी रोड, नागपुर। इंजीनियर की सलाह और साइट विजिट के लिए अभी संपर्क करें। मोबाइल नंबर 9561639311। आंगन आंगन जब रोशन हो, हर गांव नगर में बिजली हो, तो सुन मानो, सुन मानो, तो सुन मानो, सुन मानो, तो हमसे कभी ना दूर जा, हम देंगे अक्षय ऊर्जा। आंगन आंगन जब रोशन हो, हर गांव नगर में बिजली हो, तो सुन मानव सु मानव सुन, मानव सुन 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 तू हमसे कभी ना दूर जा, हम देंगे सबको सौर ऊर्जा। खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, अब सोलर वाटर हीटर मात्र 11,111 में। पवार सोलर में आपका अभिनंदन है। पवार सोलर के लिए लेकर आए हैं सोलर वाटर हीटर। जी हाँ, 24 घंटे गर्म पानी, वो भी बिना किसी मेंटेनेंस के। एक बार सोलर वाटर हीटर लगा